कूलर जितना तेज चलता है उतनी तेज आवाज करने लगता है। पर ऐसा क्यों, जबकि कूलर के फैन तो किसी से टकराते भी नहीं है। फिर यह आवाज कैसी और इस आवाज को कम कैसे करें, आइए जानते हैं। कूलर में एग्जॉस्ट मोटर और ब्लेड फैन होने पर कूलर बहुत तेजी से हवा को काटते हुए बाहर फेंकता है। ऐसे में ज्यादा आवाज जनरेट होती है और यह आवाज किसी और की नहीं, हवा को काटने की होती है। पर अब बात आती है कि इस आवाज को कम कैसे करें। देखिए, सबसे पहले पंखे के सामने और पंखे के पीछे की सभी मौजूद बाधाओं को दूर कर लें, क्योंकि आमतौर पर पंखे के अंदर की प्रॉब्लम पंखे के बाहर की प्रॉब्लम के कंपेयर में ज्यादा साउंड प्रोड्यूस करती है। और अगर फिर भी आपको ज्यादा साउंड लग रहा है तो आप पंखे की घूमने की गति थोड़ी सी कम कर सकते हैं। हालांकि इससे हवा की स्पीड भी कम हो सकती है।